साथियों, हम लोग चाचा की लड़की की शादी में अमेरिका जाने वाले हैं क्योंकि हमारे चाचा और चाची अमेरिका में रहते हैं। इसलिए मेरी माँ मुझे बोल रही थी कि तू अपनी चाची की लड़की की शादी में मत जाना क्योंकि उस शादी में काफी गोरे गोरे लोग आएंगे और तूने अपना चेहरा आईने में देखा है, तेरे चेहरे पर कितने दाग और धब्बे हैं। इस तरह तू अपनी चाची की लड़की की शादी में जाएगी तो लोग तेरे बारे में बुरा भला सोचेंगे। इसलिए साथियों, मैं YouTube पर एक वीडियो देखती हूँ कि अच्छे से मेकअप कैसे किया जाता है। मैं खुद अपने हाथों से मेकअप करने के लिए लग जाती हूँ। मित्रों, अब देखना यह है कि मेरे चेहरे पर दाग धब्बे खत्म होते हैं या नहीं, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मैं दुर्गा माता हूँ। अगर तूने इस लड़की की वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं शराब देती हूँ, तेरी माँ मर जाएगी। और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिख। मेरे चेहरे पर तो दाग धब्बे खत्म हो गए और मैं कितनी सुंदर लग रही हूँ।